नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका न्यूज 18 उत्तर प्रदेश उत्तराखंड देख रहे हैं। मैं हूं विकास ब्रजेश सक्सेना। उत्तराखंड के 1983 गांवों में पटवारी सिस्टम को अब खत्म कर दिया गया है। अब इन गांवों में पूरी तरह से पुलिस सिस्टम लागू होगा। सीएम धामी ने यह बड़ा फैसला लिया है। सीएम धामी ने कहा कि इससे कानून व्यवस्था और ज्यादा मजबूत हो सकेगी। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां कई गांवों में अब पटवारी सिस्टम खत्म करके पूरी तरह से पुलिस सिस्टम जो है वही लागू रहेगा। इधर यूके SSS की परीक्षा में फर्जीवाड़े का मामला सामने आया। परीक्षा से पहले ही पुलिस ने एक अभ्यर्थी का फर्जी खेल पकड़ लिया और अब उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर अरेस्ट किया गया। दरअसल यूके SSS की ओर से सहकारी निरीक्षक वर्ग 2 और सहायक विकास के अधिकारी की लिखित परीक्षा 5 अक्टूबर को प्रस्तावित थी, लेकिन परीक्षा से पहले ही डेटा परीक्षण में एक उम्मीदवार की संदिग्ध एंट्री सामने आई। जांच में सामने आया कि गाजियाबाद के कनकपुर के अभ्यर्थी सुरेंद्र कुमार ने 3 अलग अलग मोबाइल नंबरों से 3 अलग अलग फॉर्म भरे थे। पुलिस ने जब सुरेंद्र कुमार द्वारा जमा किए गए प्रमाण पत्रों की जांच की तो पाया कि उसने फर्जी दस्तावेजों का उपयोग कर परीक्षा में अलग अलग केंद्रों से आवेदन किया था। पुलिस की जांच में साबित हुआ कि अभ्यर्थी ने धोखाधड़ी की नीयत से फर्जी प्रमाण पत्र लगाए थे। तो उसके द्वारा जो विभिन्न फॉर्म भरे गए उसमें जो फ़ोन नंबर दिखाए गए, उन फ़ोन नंबरों से बहुत ज़्यादा जानकारी न होने पर संदिग्धता के आधार पर टीम द्वारा उसकी तलाश की गई और तलाश के बाद पता चला इसका नाम सुरेंद्र था। उसने ये परीक्षा भरी थी और इसकी जो पूछताछ में इसके पास से बहुत सारे इसके हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के जो है मार्कशीट भी मिली, जो अलग अलग जन्म तिथियों की थी, जिससे ऐसा प्रतीत होता था कि ये अलग अलग जन्म तिथियों को बढ़ाकर इसलिए कम करके बना रहा है, जिससे कि वो जो है उसको जो है अनुचित लाभ परीक्षा में ले सके। देहरादून से खबर, जहां मध्य प्रदेश और राजस्थान में खांसी की दवाई से हुई बच्चों की मौत के बाद उत्तराखंड में भी कार्रवाई शुरू हो गई है। प्रतिबंधित कफ सिरप को लेकर राज्य में कई जगह छापेमारी हुई। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के निर्देश पर अब एक्शन हुआ है। प्रदेश भर में मेडिकल स्टोर्स पर FDA ने छापेमारी की है और केंद्र की एडवाइजरी को उत्तराखंड में भी लागू कर दिया है। सरकार ने डॉक्टर्स को साफ निर्देश दिए कि बच्चों के लिए प्रतिबंधित कफ सिरप यानी खांसी की दवाई ना लिखें। सैंपलिंग के लिए हमने आदेशित किया है कि कहीं भी किसी भी स्टेट से अगर आ रहा है तो उसको सैंपल लेकर के उस फिलहाल उन दवाओं को फ्रीज कर दें वहीं पर मौके पे ही, और उसको बाजार में बिकने न दें। मतलब सर, जो मेडिकल स्टोर अपने आप दे रहे हैं कफ सिरप, वो बैन किया है। डॉक्टर लिखे तो तब चल सकता है? नहीं, डॉक्टर भी लिखे, लेकिन हम एक एडवाइजरी जारी हुई है भारत सरकार की तरफ से भी कि 4 साल से नीचे के बच्चों को नहीं लिखना है वो दवा। उत्तराखंड में एक और चिटफंड कंपनी ने करोड़ों की ठगी को अंजाम दिया। समृद्धि निधि लिमिटेड ने माइक्रो फाइनेंस कंपनी ने करोड़ों की ठगी की और अब इस पूरे गोरख धंधे का मालिक फरार है। बड़े मुनाफे का लालच देकर करीब 150 करोड़ रुपए लोगों के जमा कराए गए। शुरुआती महीनों में कुछ ब्याज भी दिया गया और 2 साल तक नियमित ब्याज का वादा किया गया, लेकिन बाद में ब्याज ना दिया, ना ही मूलधन दिया और आरोपी जगमोहन चौहान फरार हो गया है। बताया जा रहा है कि आरोपी जगमोहन सरकारी स्कूल का टीचर है। हमने लगभग 150 करोड़ इनको दिया है इस 3 साल के अंदर, जिसमें से लगभग 100 करोड़ के आसपास इन्होंने हमें रिटर्न किया है और जो भी इनका खर्चा हुआ अगर मान के चले तो लगभग 47 करोड़ आज भी पब्लिक का इनके पास है। ओनरशिप थी जिसकी, जो उसने कंपनी बनाई थी यहाँ पर दून समृद्धि निधि और अन्य नामों से, और पूरी जो उसके 8 खाते हमें मिले थे, 8 खातों को फ्रीज कर दिया गया है। बाकी जो इसमें जुड़े हुए लोग के इन्वेस्टमेंट से जुड़े हों, चाहे एजेंट्स जुड़े हों, चाहे वो इनके ऑफिस में कार्य करते हों, सभी की बातें आज सुन ली गई और सभी को साक्ष्य प्रस्तुत करने के लिए निर्देश जारी किए गए। इस मॉनसून सीजन में आई आपदा के दौरान जिन अधिकारियों ने प्रभावित लोगों की मदद की, उसका देहरादून में शनिवार को मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने सम्मान किया। आपदा प्रभावित क्षेत्रों में सराहनीय काम करने वाले कर्मचारियों को सम्मानित करते हुए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि पिछले 3 महीनों में उत्तराखंड में आपदा का दौर था और इस आपदा में सेना, NDRF, SDRF, ITBP, स्वास्थ्य विभाग की टीम, अग्निशमन के जवान ने भी दिन रात करते हुए राहत बचाव का काम किया, जिसके कारण प्रभावित लोगों को राहत पहुंचाने में मदद मिली। इन सभी का साहस, समर्पण हमारे लिए प्रेरणा है। आपदा में जो प्रभावित हुए लोग थे, घायल लोग थे, उनकी जान बचाने से लेकर अनेक कार्यों को धरातल पर लोगों की मदद की, बड़ी राहत पहुंचाने का काम किया। ऐसे लोगों को आज यहाँ पर सम्मानित किया गया है।
निश्चित रूप से इन सभी का साहस, इन सभी का समर्पण ये हम सभी के लिए प्रेरणा है कि कठिनाई के समय में अपनी जान की परवाह न करते हुए दूसरों की जान बचाने का काम इन सभी लोगों ने किया है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने परेड ग्राउंड में 50वीं सब जूनियर राष्ट्रीय बास्केटबॉल चैंपियनशिप का शुभारंभ किया। 10 अक्टूबर तक चलने वाली इस प्रतियोगिता में देश के 28 राज्यों से 54 टीमें, लगभग 1000 से ज्यादा खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि पहली बार उत्तराखंड में सब जूनियर नेशनल बास्केटबॉल चैंपियनशिप का आयोजन हो रहा है, जो राज्य के लिए गौरव की बात है। सीएम ने देहरादून में बास्केटबॉल एकेडमी के लिए जगह तय करने और हल्द्वानी में निर्माणाधीन खेल यूनिवर्सिटी में भी बास्केटबॉल एकेडमी की व्यवस्था करने के निर्देश दिए। क्या 2027 में उत्तराखंड में सैनिकों का साथ कांग्रेस को मिल पाएगा? राहुल गांधी के बाद एक कोशिश कांग्रेस ने फिर से की है। बीजेपी जहां शहीद सम्मान यात्रा निकाल रही है, तो कांग्रेस का रथ अग्निपथ स्कीम के विरोध में निकला है। रिपोर्ट देखिए। रविवार को गढ़वाल राइफल्स के रेजिमेंटल सेंटर लैंसडाउन में शहीद सैनिक सम्मान यात्रा का समापन होगा, तो सीएम पुष्कर सिंह धामी और सैनिक कल्याण मंत्री गणेश जोशी मौजूद रहेंगे। पूरे प्रदेश से सैनिक शहीदों के घर की मिट्टी वैसे देहरादून के सैन्य धाम आएगी, लेकिन संदेश पूरे प्रदेश में जाए, इसके लिए लैंसडाउन को चुना गया है। वहीं देहरादून से अग्निपथ योजना के विरोध में कांग्रेस का रथ भी गढ़वाल दौरे पर शनिवार को निकला है। सोमवार को कांग्रेस का ये रथ भी लैंसडाउन पहुंचेगा, जहां पूर्व सीएम हरीश रावत शामिल होंगे। शहीदों के परिजनों को ताम्रपत्र देकर माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा यहाँ पर सम्मानित किया जाएगा, क्योंकि हम सैन्य धाम का शीघ्र ही लोकार्पण करने जा रहे हैं। वो लगभग बनकर तैयार हो गया है। सैन्य कांग्रेस है, मैं उसको सैल्यूट करता हूँ कि उन लोगों ने जो यात्रा निकाली है जन जागरण के लिए, अग्निवीर योजना के खिलाफ और सैनिकों की जो समस्याएं हैं उनको लेकर के पूर्व सैनिकों की, मैं उसमें कहीं न कहीं जरूर सम्मिलित होना चाहता हूं और मैंने उसके लिए जय हरिखाल को चुना। यानी एक दिन के अंदर में बीजेपी और कांग्रेस लैंसडाउन से सैनिकों को साथ होने का संदेश देंगे। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने साल 2022 के विधानसभा चुनाव में सीडीएस विपिन रावत के पोस्टर लगाकर सैनिकों को साधने की कोशिश की। 2022 में कोई फायदा नहीं मिला, तो 2024 लोकसभा चुनाव में अग्निवीर भर्ती भी मुद्दा नहीं बन पाया। ऐसे में देखना होगा कि 2027 से पहले गढ़वाल राइफल्स रेजिमेंटल सेंटर लैंसडाउन से कौन अपनी बात दमदार तरीके से पहुंचा पाता है, बीजेपी या फिर कांग्रेस। लैंसडाउन से अनुपम के साथ दीपांकर भट्ट, न्यूज़ 18 देहरादून। गढ़वाल सांसद अनिल बलूनी के अथक प्रयासों से चमोली के लोगों को डबल सौगात मिली है। चमोली के दूरस्थ स्वाड़ गांव में अब केंद्रीय विद्यालय खुलने जा रहा है। कुछ दिन पहले ही मोदी कैबिनेट ने चमोली के स्वाड़ गांव केंद्रीय विद्यालय खोलने की मंजूरी दी थी, जिसके बाद अब केंद्रीय विद्यालय संगठन ने भी विद्यालय खोलने के निर्देश पत्र जारी कर दिए हैं। वहीं जोशीमठ के रविग्राम में मिनी स्टेडियम भी बनने जा रहा है। मिनी स्टेडियम के लिए भी अनिल बलूनी लगातार प्रयासरत थे और फाइनल इसे भी मंजूरी मिल गई है। इन दोनों ही बड़े कामों के लिए स्थानीय लोगों ने अपने सांसद अनिल बलूनी का आभार जताया और अनिल बलूनी के समर्थन में नारेबाजी की और धन्यवाद अनिल बलूनी के नारे भी लगाए। जो ये स्टेडियम बन जा रहा है उसकी बहुत खुशी है, क्योंकि जो पहले हमारे लिए पहले ये स्टेडियम सिर्फ खेल का था, मगर अब ये मिनी स्टेडियम बनने जा रहा है, जिसके लिए हम गढ़वाल सांसद का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। इसकी वजह से हमें बहुत सुविधाएं मिलती रहेगी, जिसके कारण हमें आगे खेलने का मौका मिलता रहेगा। प्रथम तो हम गढ़वाल सांसद श्रीमान अनिल बलूनी जी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं कि उन्होंने पैनखंडा क्षेत्र के लिए रविग्राम के ज्योतिर्मठ में ये मिनी स्टेडियम की जो घोषणा की हुई है, और वो घोषणा उन्होंने अभी नगर पालिका चुनाव के दौरान इसी मैदान से की थी, जोशीमठ के मुख्य चौराहे से की थी, और अब उन्होंने अपने उस पत्र के हिसाब से स्वीकृति प्रदान कर दी है। तो बहुत जल्दी ये रविग्राम का मिनी स्टेडियम बनने जा रहा है। इसके लिए ज्योतिर्मठ वासियों की ओर से, पैनखंडा वासियों की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद है, बहुत बहुत आभार है। देखिए, हम धन्यवाद देना चाहेंगे गढ़वाले सांसद अपना अनिल बलूनी जी का, जो उन्होंने अभी 1 साल का कार्यकाल उनका हो रहा है और उन्होंने इतनी बड़ी सौगात हमें यहाँ पर मिनी स्टेडियम के रूप में दी है। हम उनका बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करते हैं कि आने वाले समय पर यहाँ से भी अच्छे अच्छे लड़के निकलेंगे स्पोर्ट्स में और देश का नाम और प्रदेश का नाम रोशन करेंगे।
त्योहारों का मौसम है और इस दौरान मिलावटखोर लोग एक्टिव हैं। दूसरे राज्यों से नकली पनीर और मावा लाया जा रहा है और खाद्य विभाग की टीम आरोपियों को गिरफ्तार कर रही है। लेकिन जो लोग पकड़े जा रहे हैं उनमें से ज्यादातर एक खास समुदाय से देखने को मिल रहे हैं। उत्तराखंड में मिलावटी पनीर और मावे का कारोबार बड़े स्तर पर फैला हुआ है। इसी साल पुलिस और खाद्य सुरक्षा ने अभी तक जहां 11 फैक्ट्री सील करके 26,000 किलो नकली पनीर और मावा बरामद किया है, वहीं 20 आरोपियों को गिरफ्तार भी किया गया है। लेकिन हैरानी इस बात की है कि पकड़े गए 20 आरोपियों में से ज्यादातर एक ही समुदाय से ताल्लुक रखते हैं। वहीं हिंदू संगठनों का कहना है कि ये कोई इत्तेफाक नहीं है, बल्कि ये एक सोची समझी साजिश है। देखिए, ज़्यादातर जो हमारे पास मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट हैं वो सहारनपुर वाले एरिया से सप्लाई हो रहे हैं या मेरठ मुजफ्फरनगर से हो रहे हैं। हाँ, ये देखने में अक्सर प्राय आया है कि कोई वर्ग विशेष के लोग ही इसको कार्य कर रहे हैं। ये फूड जिहाद का जो नेटवर्क है इतनी तेजी से पनप रहा है कि पूरे, मैं कह रहा हूँ, आज ही आप जांच कर लीजिएगा, जितनी भी पनीर की और मावे की दुकानें, अधिकांश मैं कह रहा हूँ 95% पर नकली मावा और नकली पनीर मिलेगा। ये मैं कह रहा हूँ लिख के दे सकता हूँ, अगर ना निकले। वो लेके यहाँ से आ रहे हैं और वो लाने वाले क्या, बनाने वाले मुसलमान, बेचने वाले बड़े सप्लायर मुसलमान हैं। वो समुदाय विशेष के लोग करते ही ये काम है, उनका काम ही अपराध करना है। त्योहार के सीजन में हर बार मिलावटी गैंग एक्टिव हो जाता है। हालांकि खाद्य विभाग की टीमें कार्रवाई जरूर करती हैं, लेकिन ऐसे गैंग की जड़ से सफाई करना बेहद जरूरी है। सतेंद्र बर्तवाल, न्यूज़ 18, देहरादून। हरिद्वार में राजाजी टाइगर रिजर्व की चीला रेंज में विश्व हाथी दिवस धूमधाम से मनाया गया, जिसमें वन मंत्री सुबोध उनियाल शामिल हुए। वहीं इस मौके पर स्कूली बच्चों और अधिकारियों ने चीला रेंज में मौजूद पालतू हाथियों को फल खिलाए। वहीं वन मंत्री ने इस साल चीला रेंज में हाथी सफारी शुरू करने की घोषणा की। कार्यक्रम में बेहतर कार्य करने वाले महावतों को भी सम्मानित किया गया है। तो ये हाथी तो और मनुष्य का संबंध बहुत पुराना है। ये एक दूसरे के अस्तित्व को बचाना, हमारी बायोडाइवर्सिटी में वन्य जीव का जो योगदान है, उसके लिए आम आदमी को इस तरह से जागरूकता है। और आम आदमी ये सोचे कि ये केवल वन विभाग का काम नहीं है, बल्कि हर व्यक्ति का काम है कि वन्य जीवों के साथ एक दोस्ताना संबंध रखे। मॉनसून सीजन में इस साल जमकर बारिश हुई और माना जा रहा है कि इस साल सर्दी भी कड़ाके की होगी। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मौसम में पड़ने जा रहे अब अल नीनो इफेक्ट के चलते ठंड बेहद ही कम होने का अनुमान वैज्ञानिकों ने लगाया है कि इस बार ठंड बहुत कम पड़ने वाली है। अब ऐसा क्यों है, वो इस रिपोर्ट में आप समझिए। मॉनसून सीजन में उत्तराखंड में 25% ज्यादा बारिश हुई। यहां तक कि पोस्ट मॉनसून भी बारिश का सिलसिला जारी है और अगले 3 महीने यानी अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर में भी सामान्य या फिर सामान्य से ज्यादा ही बारिश होने का अनुमान है। मगर इतनी बारिश के बाद भी इस बार सर्दियों का असर बेहद कम होने वाला है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक सूखी ठंड नहीं पड़ेगी और अल नीनो इफेक्ट के चलते कड़ाके की सर्दी देखने को नहीं मिलेगी। जो अक्टूबर महीने में जो सामान्य से अधिक जो है वर्षा बर्फबारी मिल सकती है। लेकिन ओवरऑल पूरे सीज़न की बात करें, पोस्ट मानसून सीज़न की, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में तो लगभग जो है सामान्य के आसपास रह सकती है। वहीं तापमान भी जो है उत्तराखंड में इस सीज़न में जो है अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में दो लॉन्ग पीरियड एवरेज जो सामान्य होते हैं उसी के आसपास या कहीं कहीं उससे ज़्यादा भी रह सकते हैं। अब अक्टूबर के आखिरी तक सामान्य से ज़्यादा बारिश होगी तो सर्दी जरूर समय से पहले दस्तक दे सकती है, लेकिन कड़ाके की ठंड और बर्फबारी इस बार कम ही नजर आ सकती है। टिहरी की मुनी की रेती से पुलिस ने साइबर ठगी के आरोप में 3 लोगों को गिरफ्तार किया, जो सस्ते में आईफोन बेचने का नाम पर ठगी कर रहे थे। पुलिस के मुताबिक मुनी की रेती तपोवन में एक किराए के फ्लैट से साइबर ठगों ने गैंग द्वारा अवैध कॉल सेंटर चलाकर देश भर में साइबर ठगी की थी, जिसकी विभिन्न राज्यों से 36 से ज्यादा शिकायतें दर्ज की गई थी। इसके बाद पुलिस ने फ्लैट में छापा मारा और गैंग के 3 सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया। आरोपियों के पास से 9 मोबाइल, 1 लैपटॉप, कई बैंकों की पासबुक, एटीएम कार्ड भी बरामद हुए हैं। तपोवन क्षेत्र में एक फ्लैट पर जाकर वहां पर
सर्च किया गया, रेड किया गया, तो उसी दौरान वहां से 3 अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है, जो कि वहां पर फ्लैट एक किराए पर लेकर एक फर्जी एक कॉल सेंटर संचालित कर रहे थे और उस कॉल सेंटर के माध्यम से लोगों से साइबर ठगी की जा रही थी। ऋषिकेश में दिवाली मेले की तैयारियों को लेकर रैंप वॉक की प्रैक्टिस कर रही युवतियों के बीच पहुंचे एक हिंदूवादी नेता ने जमकर बवाल काटा। नेताजी युवतियों को सनातन धर्म की दुहाई देते रहे, जबकि मॉडल्स ने भी नेताजी का सामना अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के सवाल के साथ किया। हालांकि कार्यक्रम को आयोजित करने वाले लायंस क्लब का अब कहना है कि उनका इरादा किसी की भावना को आहत करना नहीं है। को मौका देते हैं कि वो आए और परफॉर्म करें, और लायंस क्लब ऋषिकेश कभी भी किसी के पर्सनल चीज़ों को हर्ट नहीं करना चाहता, किसी भी तरीके से कोई ऐसी चीज़ नहीं करना चाहता जिससे हमारी संस्कृति को ठेस पहुंचे या हमारे किसी इंसान को कोई ठेस पहुंचे। अग्निमठ के पास भू धसाव हो रहा है। हाईवे के ट्रीटमेंट का काम करने के लिए बद्रीनाथ नेशनल हाईवे आज रात 9 बजे से कल सुबह 5 बजे तक बंद रहेगा। इस दौरान सड़क को ठीक करने का काम किया जाएगा। अग्निमठ के पास सड़क खराब होने की वजह से कई बार जाम की स्थिति भी देखने को मिलती है। 50 मीटर के रेंज में जो है हर रोड जो है करीब 1-8 मीटर जो धस चुका है नीचे, जिससे कि वहाँ पे यातायात प्रभावित हो रही है। देखते हुए डायरेक्शन दिया गया था बीआरओ को, जो बीआरओ रोड है ये, कि इसको ठीक किया जाए। बीआरओ जो आज जो है रात में जो है 9 से 5 जो है बंद किया जा रहा है, ट्रैफिक बंद किया जा रहा है। उस दौरान जो है वो सही करेंगे और सही करके ऐसा ड्राइव करेंगे। उत्तरकाशी में हुई तेज बारिश से बुग्यालों को भारी नुकसान हुआ है और अब बुग्यालों को बचाने की मांग भी तेजी से हो रही है। इस रिपोर्ट में देखिए। हिमालय की गोद में फैला मखमली घास का मैदान दायरा बुग्याल दरक रहा है और बुग्याल भूधसाव की चपेट में है। इस बार की बरसात ने बुग्याल क्षेत्र में नुकसान पहुंचाया है। बरसात से पहले वन विभाग ने यहां सुरक्षा संबंधी काम कराए थे, लेकिन उसके बाद भी पिछले दिनों हुई बरसात से लगातार यहां भूधसाव हुआ है। बरसात के सीजन में हर साल बुग्यालों को नुकसान होता है। इसमें दयारा बुग्याल में हम आपको दिखा सकते हैं किस तरह का नुकसान दयारा बुग्याल में बरसात के सीजन में होता है। जब तेज बारिश होती है तो जो कटाव है वो तेज हो जाता है और ये कटाव पूरे बुग्याल में फैल जाता है। आप देख सकते हो किस तरह से जो मटेरियल है बरसात के सीजन में बह के आया है वो पूरे बुग्यालों में फैला हुआ, जो बुग्यालों को नुकसान पहुंचा रहा है। दायरा बुग्याल करीब 28 वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है। ऐसे में ग्रामीण बुग्याल को बचाने के लिए काम करवाने की मांग कर रहे हैं। बुग्याल को सुरक्षित करने की आवश्यकता है, क्योंकि बरसात के पानी से लगातार बुग्याल नष्ट हो रहा है। तो मेरा निवेदन है अपनी सरकार से, जो पर्यटन को बढ़ावा दे रही है, बुग्याल में तमाम टूरिस्ट आ रहे हैं, लेकिन साथ ही वन विभाग से निवेदन करना चाहूंगा कि बुग्यालों को बचाने के लिए, जैसे कि आपने पूर्व में योजना चलाई थी बुग्याल संरक्षण की, कृपया इन तमाम जो कटाव हो रहा है इनको सुरक्षित करने के लिए कुछ ठोस उपाय अपनाएं। दायरा बुग्याल सिंकिंग यानी कि धसाव जोन के अंतर्गत आता है और दरारें चौड़ी होने और उसमें पानी घुसने से भू धसाव तेजी से हो रहा है। वन विभाग का कहना है कि बुग्याल संरक्षण की योजना पर काम किया जा रहा है। जो भी जू मैटिंग का काम होगा या जो उसके जो नीचे के नालों में जो पिरुल चेक डैम या क्रेट वायर चेक डैम इस तरह के जो काम किए जाएंगे, तो वो उसके माध्यम से जो भू क्षरण है उसको रोक थोक के जो मतलब करके जो बुग्याल है उसको डिटोरेट होने से बचाने के लिए काम किए जाएंगे। दायरा बुग्याल में अत्यधिक बरसात से भूधसाव बढ़ रहा है और मिट्टी की पकड़ भी कमजोर हो रही है, लिहाजा इसे बचाने के लिए फौरन ठोस कदम उठाने की जरूरत है। तरह से हर साल बरसात के सीजन में जो नुकसान है वो बुग्यालों को होता है। बरसात अपने साथ जो मटेरियल बहा के लाता है उससे भारी नुकसान बुग्यालों को होता है, जिसकी मांग अब उठने लगी है कि बुग्यालों को संरक्षित करने के लिए छोटे छोटे चेक डैम बनाए जाए ताकि नुकसान कम हो। बलबीर परमार, न्यूज़ 18, दयारा बुग्याल, उत्तरकाशी। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा ने स्वास्थ्य विभाग में बड़ी धांधली के आरोप लगाए हैं। करण माहरा ने कहा कि स्वास्थ्य विभाग में करोड़ों की मशीनें खरीदने में बड़ा खेल हुआ। 1.5 लाख की मशीन के लिए 5 लाख रुपए लिए गए। ऐसी मशीनों का सौदा करीब 5 करोड़ रुपए का हुआ। वहीं MRI मशीनें चीन से खरीदी गईं, जबकि भारत में भी रजिस्टर्ड फर्म है। ऐसा करने स्वास्थ्य मंत्री
और विभाग के सचिव ने बड़ी गड़बड़ की है। वहीं बद्रीनाथ केदारनाथ के लिए भी आई मशीनें धूल फांक रही हैं। करण माहरा ने कहा कि वो जल्द स्वास्थ्य विभाग को लेकर बड़े खुलासे करेंगे। भी है 5 करोड़ 81 लाख के आसपास की मशीनें खरीद ली गई 5.5 लाख के हिसाब से, वो भी है। MRI मशीन्स का दुरुपयोग भी है और CT स्कैन मशीनें खरीद के 1.5 साल से पड़ी हैं, इंस्टॉल नहीं हो पाई, वो भी है। बद्रीनाथ और केदारनाथ में करीब 9.5 करोड़ की सामग्री खरीद के डंप करी गई है और उसको 2 साल से ज्यादा हो गया, किसी का कोई अब जिम्मेदारी उसमें नहीं बनती किसी कंपनी की, वो है। वक्त एक छोटे से ब्रेक का, खबरें जारी हैं।